Welcome, my dear students. So we will continue with the topic hydrocarbons, and today we will take alkenes into consideration. We will discuss everything related to alkenes. We have covered alkanes in all the details. Now alkenes, as we all know, unsaturated aliphatic hydrocarbons. Aliphatic hydrocarbons having one or more double bond between carbon atoms. So this unsaturation is because of the double bond between carbon atoms. And aliphatic open chain compound, it is a hydrocarbon having carbon and hydrogen in its molecule. So this is what we can say alkene. If an alkene is having only one double bond between carbon atoms and having two hydrogen atoms less than corresponding alkanes have general formula. जो आपको पता है, what is that general molecular formula? So what is the condition? If an alkene is having only one double bond between carbon atoms and having two hydrogen less than corresponding alkanes, then have a general formula CnH2n, where n is equal to 2, 3, 4, 5 and so on. That is number of carbon atom. So if it is having only one double bond and two hydrogen less than corresponding alkane, then it has a general formula CnH2n, where n is equal to 2, 3, 4, 5 and so on. We can have example for this. If n is equal to 2, we have C2H4. If n is equal to 3, we can have C3H6 and so on. So this is what we have a general formula for an alkene. Now if we take the first example of alkene, that is C2H4, it is having just one double bond between two carbon atoms and two hydrogen are bonded to each carbon atom. This is what C2H4. It is named as ethene or ethylene. Now this ethene molecule, which is having a double bond between two carbon atoms, one of the double bond is a pi covalent bond and another is a sigma covalent bond. We know whenever there is a double bond, one of the double bond is a sigma covalent bond, while the other will be a pi covalent bond. We know that this pi covalent bond is a weak bond, whereas sigma is a stronger bond. Now between carbon and hydrogen all bonds are sigma, but between two carbon atoms
what we see, there is one strong bond sigma and one weak bond, that is pi bond. So do remember this, that a double bonded carbon atom has a sigma bond, which is a stronger covalent bond, and another is a pi bond, which is a weak covalent bond. And this plays a very important role in the reaction of alkenes, because ये weak bond है तो ये जल्दी break हो जाएगा, तो reactivity इसकी ज्यादा रहेगी. So we see more of the reactivity of alkene because of presence of this weak pi bond between two carbon atoms. Now what we will see further in detail is the nomenclature part of alkene. So in case of nomenclature part of alkene, IUPAC ये आपसे हमने डिस्कस किया था पहले, लेकिन जस्ट एक बार यहां पर डिस्कस कर लेते हैं. वी विल टेक फ्यू एग्जांपल टू रिवाइज. व्हाट इज दैट नोमेनक्लेचर, फंडा क्या है आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर? सेलेक्ट द लॉन्गेस्ट कंटीन्यूअस कार्बन चेन हैविंग अ डबल बॉन्ड बिटवीन टू कार्बन एटम, एंड द दैट विल एक्ट एज अ पेरेंट अल्कीन चेन. That will act as a parent alkene chain, and that parent alkene chain will be named as ethene, propene, butene and so on. Correct है? तो क्या देखते हैं हम nomenclature में, कि double bonded carbon atom should be there. Double bonded carbon atom should be there, and that double bonded carbon atom will be named as. तो क्या करें, यहां जैसे example लेते, CH3CH double bond CH2. How many carbon? 1, 2, 3. 3 carbon is prop. Double bond is between first and second carbon. तो फर्स्ट को लिखते नहीं है, और इसमें क्या होता है, जब अल्कीन है तो अल्केन का, जैसे प्रोपेन इज एन अल्केन, इसमें से क्या करेंगे, सफिक्स एएनई माइनस करेंगे और ऐड क्या करेंगे, ईएनई. तो क्या बनेगा, ये प्रोपीन. तो प्रोप वन ईन और जस्ट सिंपल प्रोपीन. नेक्स्ट एग्जांपल देख लो, CH3CH double bond CH CH3, having just one double bond between two carbon atom. How many carbon? 4. So it is but. Now double bond ki position humko dekhni hai, 1, 2, 3 and 4, but aa gaya. Double bond is between 2 and 3. Double bond is between 2 and 3. So lowest number kya ho gaya, 2. So ye but 2 ene. That means the position of double bond is second and third carbon. It can never be second and first. Agar first or second ke beech mein double bond hota, to hum kya bolte hai usko, but one ene. Jaise yahan par, agar double bond hume dikhai deta first or second carbon ke beech mein, ye first or second carbon ke beech mein double bond hai. To abhi kya ho gaya, fir se 4 hai, to but to likhenge hum. Now double bond is between first and second carbon. So first and second carbon lowest number kya hai, 1. So isse kya likhenge, but 1 ene. Isse but 2 ene kyun liya? Kyunki double bond kiske beech mein bitai hai, second or third ke beech mein. To isme lower number kya ho gaya, second position. Yahan lower number kya ho gaya, first position. Isiliye isse humne kya likha, but 1 ene, aur isse mention kiya but 2 ene. तो ये nomenclature part आ गया alkene का. और एक दो example थोड़े से substituted alkene के देखते हैं. और alkene with more than one double bond, that we will also see. So अब यहाँ पर substituted alkene देखते हैं.
CH3CH, CH3 single bond CH, double bond CH, single bond CH3 substituted. One more example, CH3 CH C2H5 CH CH3. Let us name this example number 4 and 5 here. तो ये first, second और third हो गया हमारे पास IUPAC nomenclature. So what is the rule? Select the longest continuous carbon chain containing double bond. That will act as parent alkene chain. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. तो maximum क्या रहे हैं? 5 carbon with double bond. And this is the branch VC. Now number the carbon atom. ये parent carbon कितने हो गए? 5. Number the carbon atom so that carbon containing double bond है ना, ये दोनों carbon जिस पे double bond है, get the lowest possible number. ये left hand terminal हो गया, ये right hand terminal हो गया. तो उस terminal से numbering करो जिस terminal पे double bond को lowest position मिले. तो जैसे हम अगर left से numbering करते हैं तो ये क्या हो गया, फर्स्ट कार्बन, सेकंड कार्बन, थर्ड कार्बन, फोर्थ कार्बन एंड फिफ्थ कार्बन. अगर हमने लेफ्ट टू राइट नंबरिंग को फॉलो किया तो डबल बॉन्ड बेटा किसके बीच में आ रहा है यहां पर, बिटवीन 3 एंड 4, और सब्स्टिट्यूशन कौन से कार्बन पे है, सेकंड कार्बन पे. तो नोमेनक्लेचर क्या बनेगा, 2 मिथाइल पेंट, 5 कार्बन है तो पेंट आ जाएगा, और पेंट में डबल बॉन्ड की पोजीशन क्या है, बिटवीन 3 एंड 4, तो लोएस्ट क्या नंबर दिखा हमें, 3. सो 2 मिथाइल पेंट 3 इन, ये लेफ्ट टू राइट नंबरिंग जब हमने किया तो करेक्ट है. अब अगर हम नंबरिंग राइट टू लेफ्ट करते हैं, if we put the numbering right to left, तो ये first carbon, second carbon, third carbon, fourth and fifth again. तो 5 carbon है, वो तो वैसे ही रहने वाले हैं, है ना? No problem about that. Now what we see? That methyl group is on fourth carbon. 4 methyl. सही है? 4 methyl. 5 है, तो pent तो आने ही वाला है. अब डबल बॉन्ड की पोजीशन देखिए, है ना, लेफ्ट टू राइट नंबरिंग, ये आई एम सॉरी राइट टू लेफ्ट नंबरिंग किया हमने, राइट टू लेफ्ट नंबरिंग किया, तो सेकंड और थर्ड के बीच में डबल बॉन्ड है. तो लोअर बेटा कहां दिख रहा है हमको, सेकंड एंड थर्ड, और हायर कहां दिख रहा है, 3 एंड 4. तो ये लोअर नंबर क्या लिखूंगा मैं, 2 इन, pent to in as per right to left numbering. Now out of this two nomenclature which is going to be the correct nomenclature. Bahut easy hai, aapko kya dekhna hai ki double bond ki position lowest aana chahiye, aur lowest kahan dikh rahi hai, pent to in, aur higher kahan dikh rahi hai, pent 3 in. यानि ये wrong numbering है और ये correct numbering है. सही है? तो बस बाकी इसका कोई भी number आए, that doesn't make a difference. What makes a difference? Because since it is an alkene, so alkene should get the top position or the lowest position. तो यहां से right to left this numbering is correct and we get 4-methyl-pent-2-ene as the correct nomenclature. ओके बेटा, ये सब हमने पढ़ा था, एक बार हम रिवाइज कर ले रहे हैं, तो चलिए करेक्ट हो जाएगा. Now next example. फिर से वही बात, select the longest continuous carbon chain containing double bond. Double bond यहाँ दिख रहा है. तो चलिए काउंट करते हैं कार्बन. 1, 2, 3, 4, 5.
फाइव कार्बन है, डबल बॉन्ड भी है, तो पेंट जैसे ऊपर था वैसा ही ले सकते हैं, लेकिन यहाँ एक ग्रुप हमको दिख रहा है C2H5। अब अगर ये C2H5 यानी दो कार्बन यहाँ एक साथ आ गए, तो ये अगर फर्स्ट कार्बन है, ये सेकेंड कार्बन है, ये थर्ड फोर्थ, तो यहां दो एक साथ है बेटा, तो ये क्या होगा 5 and 6 टुगेदर, सही है। अगर हम सीधा जाएंगे तो सिर्फ हमको 5 मिलेगा, एंड दैट विल बी रॉन्ग, क्योंकि पेंटेन मिलेगा हमको, पेंटेन मिलेगा, यहां क्या होगा 6 हेक्सीन मिलेगा हमको। तो हम क्या करेंगे, जो पेरेंट चेन है विथ डबल बॉन्ड इसे सिलेक्ट करेंगे। आर यू फॉलोइंग दिस, है ना। तो नंबरिंग, अब नंबरिंग देखेंगे कि ये सही नंबरिंग किया है या नहीं किया, क्योंकि डबल बॉन्ड को लोअर पोजीशन मिलना चाहिए हमको, है ना। तो ये फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ फिफ्थ एंड सिक्स, अगर मैंने ये कौन सी नंबरिंग किया, राइट टू लेफ्ट नंबरिंग किया, सेकंड और थर्ड कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड है। अगर यहां से नंबरिंग शुरू करें तो ये फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ एंड फिफ्थ कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड जाएगा, अगर हमने लेफ्ट टू राइट किया, दैट इज गोइंग टू बी अ रॉन्ग नोमेनक्लेचर। सो डियर स्टूडेंट, हम लोग क्या करेंगे, यहां पर नंबरिंग शुड बी डन फ्रॉम लेफ्ट टू राइट, एंड दिस CH3 इज ए सब्स्टिट्यूएंट, इज अ ब्रांच ऑन फोर्थ कार्बन, सही है। तो क्या लिखेंगे नोमेनक्लेचर में हम, 4 मिथाइल, टोटल नंबर ऑफ कार्बन एटम 6, 4 मिथाइल हेक्स, सेकेंड और थर्ड के बीच में डबल बॉन्ड है, तो लोअर नंबर क्या लिखेंगे हम, 2-ene, 4-methyl-hex-2-ene। तो ये सब्स्टिट्यूटेड ब्रांच वाले अल्कीन भी हो गए, स्ट्रेट चेन अल्कीन हो गए। अब हम एक दो एग्जांपल देखते हैं जहां पर मोर देन वन डबल बॉन्ड पॉसिबल है। CH3, CH, डबल बॉन्ड CH, CH2, CH, डबल बॉन्ड CH2, CH, डबल बॉन्ड CH2, CH, डबल बॉन्ड CH2। और आपको एक हमने सिखाया था बॉन्ड लाइन नोटेशन, अगर आपको एग्जाम में ऐसा स्ट्रक्चर दे दिया तो इसका भी नोमेनक्लेचर आना चाहिए आपको। अब कुछ लोग बोलेंगे वो सर हमने तो ये पढ़ा ही नहीं, तो ये भी ऐसा एग्जाम्पल भी समझा देता हूं मैं, सही है। तो नाउ दिस इज हैविंग 2 डबल बॉन्ड, दिस इज आल्सो हैविंग 2 डबल बॉन्ड, लेट अस मेक इट 3 डबल बॉन्ड। CH2 डबल बॉन्ड CH सिंगल बॉन्ड, इसकी वैलेंसी चेक कर लो बेटा, C2, 3 and 1, 4, ये तो 4 है, ये CH डबल बॉन्ड CH, 2, 3 हाइड्रोजन 4, 2, 3, 4 CH, सही है। चलो जी, सो एग्जांपल नंबर 6, 7 and 8, इसका नोमेनक्लेचर करने का है अपने को। तो फाइंड लॉन्गेस्ट कंटिन्यूस कार्बन चेन, कोई ब्रांच नहीं है इसमें, ब्रांच दे दू क्या, चलो ब्रांच भी दे देते हैं, यहां पर एक CH3 ब्रांच भी दे दिया। सो नाउ नंबरिंग 1, 2, 3, 4, 5, 6, अब नंबरिंग यहां से भी दे सकते हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6, ये टर्मिनल पे है तो लोएस्ट पॉसिबल होना चाहिए, तो ये नंबरिंग हमारी सही हो जाएगी 4, 5 and 6, क्योंकि ये टर्मिनल पे नहीं है, ये टर्मिनल पे है तो ये नंबरिंग सही होगी। प्लस सब्स्टिट्यूशन थर्ड कार्बन पे है, यहां से अगर लेफ्ट टू राइट जाएंगे तो फोर्थ कार्बन पे सब्स्टिट्यूशन रहेगा,
तो अब इसका नोमेनक्लेचर करना है, थर्ड कार्बन पे मिथाइल है तो मैं लिखूंगा 3-methyl. हाउ मेनी टोटल कार्बन? 6. 3-methyl hex. अब डबल बॉन्ड जरा लोकेट करो, 1 and 2 के बीच में है, 4 and 5 के बीच में है, सही है, 1 and 2 के बीच में. तो ये लोएस्ट नंबर क्या कंसिडर करेंगे? 1. 4 and 5 के बीच में है तो लोएस्ट नंबर क्या कंसिडर करेंगे? 4. तो हेक्स 1, 4 डाइईन, 2 times है ना डबल बॉन्ड, तो ये डाई लगेगा, इट रिप्रेजेंट्स द नंबर. 3 रहेंगे ट्रिपल बॉन्ड होगा तो ट्राईईन हो जाएगा. ये क्या है? हेक्स 1, 4 डाइईन, हेक्स 1, 4 डाइईन. तो ये हो गया डबल बॉन्ड मोर देन 1. नाउ 7th वाला एग्जांपल, 7th वाला एग्जांपल स्ट्रेट चेन 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. तो 7 कार्बन, 7 इज हेप्ट. अब इसमें तो कोई ब्रांच नहीं है तो ये हेप्ट लिख दिया आपने. अब नंबरिंग कहां से शुरू करें, है ना? नंबरिंग दोनों टर्मिनल से, ये लेफ्ट से नंबरिंग 1, 2, 3, 4, 5, 6 and 7. राइट टू लेफ्ट जाते हैं तो 1, 2, 3, 4, 5, 6 and 7. अब कितने ट्रिपल बॉन्ड है? ट्राई है, ट्राईईन. अब सिर्फ हमको इनकी पोजीशन को सही तरीके से लिखना है. अब कैसे करेंगे कि जो ये टोटल आ रहा है लेफ्ट से जाए या राइट से जाए, द सम ऑफ लोकेंट शुड बी लोअर. इफ वी गो फ्रॉम लेफ्ट टू राइट, लेफ्ट टू राइट, और दूसरा राइट टू लेफ्ट, ये भी फॉलो करते हैं. हेप्ट तो रहने ही वाला है, ट्राइन तो रहेगा क्योंकि 3 ट्रिपल बॉन्ड है इसमें, तो ट्राइन होगा. अब लेफ्ट टू राइट अगर नंबरिंग करूं तो फर्स्ट और सेकंड के बीच में है तो ये आ गया फर्स्ट. नेक्स्ट क्या है? थर्ड एंड फोर्थ के बीच में, तो लोअर नंबर 3 लिया मैंने. नेक्स्ट डबल बॉन्ड इज बिटवीन 6 and 7, तो लोअर नंबर लिया 6. फिर से एक बार, फर्स्ट और सेकंड के बीच में डबल बॉन्ड है तो फर्स्ट पोजीशन लिया. देन 3 and 4 के बीच में डबल बॉन्ड है तो 3 कंसिडर किया. 5, 6 and 7 है तो 6 और 7 में से लोअर नंबर 6 लिया. तो ये 1, 3, 6 ट्राइंग. अब राइट टू लेफ्ट नंबरिंग लेते हैं. राइट टू लेफ्ट में भी 1 and 2 के बीच में है तो 1 तो यहां से आने वाला है. नेक्स्ट डबल बॉन्ड इज बिटवीन 4 and 5. बिटवीन 4 and 5 तो 1, 4 and 5 में से लोअर नंबर 4 लेंगे. नेक्स्ट ट्रिपल बॉन्ड कितना है? 6 and 7, तो ये 6 ले लेंगे. देखो सही है. तो लेफ्ट टू राइट नंबरिंग करेंगे, नोमेनक्लेचर बना हेप्ट 1, 3, 6 ट्राइईन. और राइट टू लेफ्ट नंबरिंग करेंगे तो हेप्ट 1, 4, 6 ट्राइईन, 1, 4, 6 ट्राइईन. तो अब ये दोनों में से करेक्ट कौन सा है? क्या करना होगा? ये लोकेंट का सम देख लीजिए, 6 + 3 + 1 = 10. ये लोकेंट का टोटल देख लीजिए, 6 + 4 = 10, 10 + 1 = 11. तो क्या देख रहे हैं कि ये लोकेंट का जो सम है वो हायर आ रहा है और ये लोकेंट का जो सम है वो लोअर आ रहा है. सो दिस इज द करेक्ट नोमेनक्लेचर एंड दिस इज इनकरेक्ट नोमेनक्लेचर. इतना बढ़िया नहीं समझाएगा कोई. पहले हमने डिस्कस कर लिया था, आज ये एकदम मस्त नोमेनक्लेचर का डिस्कशन हो गया. ओके, तो लेफ्ट राइट
nomenclature provides the sum of locant 10, whereas right to left will provide the sum total, है ना, sum is 11, and this is wrong, and this is the correct nomenclature. So dear students, we had seen variety of nomenclature. Let us name this now, है ना, we will have to name this compound where we see what, that bond line notation. और bond line notation में क्या है, ये जो nodal points हैं, they represents carbon atom. और ये carbon पे अगर मैं एक line अगर ऐसी draw कर दिया, तो ये एक उसका ब्रांच मिथाइल का सब्स्टिट्यूशन हो जाएगा. अब क्या देखते हैं बेटा इसमें, हम ये कार्बन कितने, 1, 2, 3, 4, 5, 6 एंड 7. तो अपने समझने के लिए हम इसको नंबरिंग देते हैं फिर से, 1, 2, 3, 4, 5, 6 एंड 7. करेक्ट, 7 आ गया. अब ये थर्ड कार्बन पे ब्रांच दिख रही है हमको, है ना, थर्ड कार्बन पे ब्रांच दिख रही है, एंड ब्रांच इज ऑफ मिथाइल. तो नंबरिंग इसी टर्मिनल से करेंगे. अब क्या है, डबल बॉन्ड टोटल 7 है, तो मैं क्या लिखूंगा, हेप्ट. 7 है तो हेप्ट लिख लिया. अब डबल बॉन्ड इज बिटवीन 2 एंड 3, तो लोअर नंबर क्या फॉलो करेंगे, 2. नेक्स्ट डबल बॉन्ड इज बिटवीन 4 एंड 5, लोअर नंबर 4 कंसिडर करेंगे. नेक्स्ट डबल बॉन्ड इज बिटवीन 6 एंड 7, तो लोअर नंबर 6 कंसिडर करेंगे. 3 ट्रिपल बॉन्ड, डबल बॉन्ड है तो 3 यानी ट्राई, और डबल बॉन्ड है तो इन. हेप्ट 2, 4, 6 triene is the nomenclature. Now what remains here, this substitution. This is a substitution of methyl group on third carbon, hence we will add the prefix. This is what we call as prefix, 3-methyl hept 2,4,6 triene. तो ये पूरा nomenclature बना, है ना, bond line notation का. थर्ड कार्बन पे एक लाइन सिंगल है, यानी वो मिथाइल का सब्स्टिट्यूशन. जैसे ये यहाँ पर ये CH3 है, हमने CH3 मेंशन किया. अगर CH3 नहीं मेंशन करना है, ऐसी एक लाइन रख दिया, तो वो बॉन्ड लाइन नोटेशन के हिसाब से क्या होता है, एक मिथाइल का सब्स्टिट्यूशन, सब्स्टिट्यूशन ऑफ सिंगल कार्बन. डन. तो 3-methyl hept 2,4,6 triene is the nomenclature. तो ये बेटा हमारा हो गया IUPAC nomenclature of alkene. तो आज हमने alkene में क्या क्या देखा, पहले alkene की definition देखा, then general molecular formula समझा उसका, then what we had seen that alkene, if having only one double bond between two carbon and two hydrogen less than alkane, got the general formula CnH2n, where n should be minimum second carbon atom, क्योंकि stable alkene हमको वहीं से मिलता है. Then we had seen that the double bond between two carbon atom, one of the double, both are covalent bond, this is a sigma covalent bond, which is a stronger covalent bond, and this is a pi covalent bond, which is a weak covalent bond, and this weak covalent bond can be broken down very easily, its electron can be transferred very easily. That's why electrophilic reagent will always attack at this position.
इलेक्ट्रोफिलिक यानी इलेक्ट्रॉन लविंग, इलेक्ट्रॉन लविंग रिएजन कहाँ अटैक करेगा, वीक वाले बॉन्ड पे, क्योंकि ये दोनों कार्बन के बीच में वीक बॉन्ड है। तो इलेक्ट्रोफाइल कहाँ पर आएगा अटैक करने के लिए, पाई बॉन्ड पे। दैट्स व्हाई वी विल गेट इलेक्ट्रोफिलिक रिएक्शंस ऑफ एल्कीन, बिकॉज एल्कीन इज हैविंग अ वीक पाई कोवेलेंट बॉन्ड बिटवीन कार्बन एटम। दिस मच वी हैड सीन फ्रॉम द स्ट्रक्चर। और ये एक और पॉइंट ऐड कर सकते हैं, जब भी कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड रहेगा तो दोनों कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा, sp2। जब ट्रिपल बॉन्ड रहेगा तो sp, और सिंगल बॉन्ड अगर आता है तो सिंगल बॉन्ड का हाइब्रिडाइजेशन क्या होता है, sp3। जैसे यहां मैं लिख लेता हूं, अगर मैंने ये मॉलिक्यूल बनाया जो कि टोटली सैचुरेटेड है ना, कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड, तो ये कार्बन sp3 हाइब्रिडाइज होगा और ये कार्बन भी sp3 होगा। बट डबल बॉन्ड आ गया तो ये कार्बन sp2 और ये कार्बन sp2 होता है, सही है। और ट्रिपल बॉन्ड की बात करें, इफ वी कंसीडर ट्रिपल बॉन्ड बिटवीन कार्बन एटम, तो ये ट्रिपल बॉन्ड अगर आ गया तो क्या होगा, ये रहेगा sp हाइब्रिडाइज्ड एंड दिस इज आल्सो sp हाइब्रिडाइज्ड। इसको डिटेल में पढ़ेंगे, अभी सिर्फ याद इतना ही रखना है कि कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड, तो दोनों कार्बन sp3, थ्री सुपरस्क्रिप्ट में लिखा हुआ है हाइब्रिडाइज्ड। डबल बॉन्ड है तो sp2 sp2, ट्रिपल बॉन्ड है तो दोनों भी कार्बन sp sp हाइब्रिडाइज होते हैं। आफ्टर दिस वी हैड सीन नोमेनक्लेचर ऑफ एल्कीन्स, और उसमें ऑल वेरीड एग्जांपल देखे, हमने स्ट्रेट चेन देखा, हमने ब्रांच चेन देखा, फिर हमने मोर देन वन डबल बॉन्ड बिटवीन कार्बन एटम के एग्जांपल लिए, और ये लास्ट वाला 8th नंबर का एग्जांपल हमने बॉन्ड लाइन नोटेशन का भी कंसीडर किया। सो दिस इज अबाउट द नोमेनक्लेचर एंड जनरल इंट्रोडक्शन ऑफ एल्कीन। इन द नेक्स्ट क्लास वी विल कंसीडर आइसोमेरिज्म इन एल्कीन, और एल्कीन में एक इंपॉर्टेंट आइसोमेरिज्म हम पढ़ेंगे जो हमने अभी तक नहीं पढ़ा है, दैट इज ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म। सो सी यू इन द नेक्स्ट क्लास, डोंट मिस द नेक्स्ट लेक्चर, सी यू अगेन।